हेलो किड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम पढ़ेंगे एनिमल्स एंड देयर होम्स, इंग्लिश टू हिंदी। लेट्स बिगिन। फर्स्ट है डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। डॉग्स कहाँ पे रहते हैं? कैनल में। नेक्स्ट है कैट। कैट मीन्स बिल्ली। कैट्स कहाँ पे रहती है? कैट्री हाउस। नेक्स्ट है काओ। काओ मीन्स गाय। काओ रहती है शेड में, ठीक है। नेक्स्ट है लायन। लायन मीन्स शेर। लायन कहाँ पे रहते हैं? डेन में, देखो जैसे पिक्चर में दिख रहा है। नेक्स्ट है टाइगर। टाइगर मीन्स बाघ। टाइगर्स भी डेन में रहते हैं, जैसे लॉयन रहते हैं वैसे ही टाइगर रहते हैं। नेक्स्ट है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स हाथी। एलिफेंट्स कहाँ रहते हैं? जंगल में। नेक्स्ट पिक्चर है बर्ड्स। बर्ड्स मीन्स पक्षी। बर्ड्स कहाँ पे रहते हैं? नेस्ट में। नेस्ट मीन्स घोंसला, ठीक है। नेक्स्ट है आंट। आंट मीन्स चींटी। चींटियां कहाँ पे रहती है? एंथिल में, ठीक है, वो जमीन में जो गड्ढा निकाल के छोटा छोटा हुआ है वहां पे। नेक्स्ट है बी। बी मीन्स मधुमक्खी। मधुमक्खी कहाँ पे रहती है? बिहाइंड। बिहाइंड मीन्स मधुमक्खी का छत्ता। नेक्स्ट है रैबिट। रैबिट मीन्स खरगोश। रैबिट कहाँ पे रहते हैं? बूरों में, उसको बूरो बोलते हैं, गुफा के जैसे बना होता है। नेक्स्ट है स्नेक। स्नेक, स्नेक मीन्स सांप। स्नेक्स कहाँ पे रहते हैं? होल में। स्नेक्स कहाँ पे रहते हैं? होल में। नेक्स्ट है डक। डक मीन्स बतख। डक कहाँ पे रहती है? पोंड में। नेक्स्ट है पिग। पिग मीन्स सुअर। पिग कहाँ पे रहते हैं? स्टाई। नेक्स्ट है hen। hen मीन्स मुर्गी। hen कहाँ पे रहते हैं? कूप में। नेक्स्ट है फिश। फिश मीन्स मछली। अब फिश कहाँ पे रहती है? फिश एक्वेरियम, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चों। आई होप आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। वीडियोस अच्छी लग रही तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो